बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। लाइव मिशा में आप सभी का वेलकम है। तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी बहुत ही मज़ेदार कड़ी पकौड़े की रेसिपी। इतनी मज़ेदार ये बनती है, इसको बनने में थोड़ा सा टाइम तो लगता है, लेकिन ये उतनी ही मज़ेदार और एकदम ऐसी लगता है जैसे हमने कोई क्रीमी चीज़ खाई हो। बहुत ज़बरदस्त सी कड़ी पकौड़े की रेसिपी है जो मैं आप लोग को बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट स्टाइल में आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो वीडियो को पूरा वॉच करिएगा ताकि कोई भी स्टेप आप लोग मिस ना कर सकें। तो चलें फिर चलते हैं हम अपनी रेसिपी की तरफ। यहाँ पे मैंने आधा किलो दही लिया है। इसको आपने जो है ब्लेंडर में डाल लेना है ताकि हम जो है कड़ी का घोल तैयार कर लें। और साथ ही मैंने आधे कप से थोड़ा सा ज़्यादा बेसन भी लिया है, इसको मैंने छान लिया था। और अब मैं जो है इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी और उसको अच्छी तरीके से जो है वो ब्लेंडर कर लूँगी। आपने अच्छे तरीके से ब्लेंडर करना है ताकि इसमें कोई भी गुठली या लम्स ना रहें। अब यहाँ कड़ी का घोल तैयार है। अब हम तैयारी करते हैं इसके मसाले की। यहाँ पे मैंने एक पतीला लिया है, इसमें मैं आधा कप के करीब ऑयल ऐड कर दूँगी। और साथ ही में इसके अंदर मैंने 2 अदद प्याज ली थी, उसको बारीक चॉप कर लिया था। आपने ऑयल जब गर्म हो जाए तो आपने इसके अंदर प्याज ऐड कर देनी है और उसको अच्छे तरीके से फ्राई कर लेना है। यहाँ पे मैं प्याज का कलर गोल्डन हो गया। अब मैंने इसके अंदर 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया है और मैं इसको 1 से 2 मिनट तक फ्राई कर लूँगी। अब मैं इसमें स्पाइसेस ऐड करूँगी, जिसमें मैंने 1 टीस्पून नमक लिया है, हाफ़ टी स्पून कटी हुई लाल मिर्च है। आपने जो ये सारे मसाले प्याज भूनते टाइम ही ऐड करने हैं। और मैंने इसमें लाल मिर्च का पाउडर भी ऐड किया है 1 टीस्पून। अगर कोई भी क्वांटिटी या इंग्रेडिएंट्स थोड़े सब नहीं आया करें तो मैंने डिस्क्रिप्शन में इनको दिए होते हैं, वहाँ जाके भी चेक कर सकते हैं। साथ ही मैंने यहाँ पे कुटा हुआ धनिया लिया था 1 टीस्पून, हल्दी ली थी 1 टीस्पून, हाफ़ टी स्पून पिसा हुआ गरम मसाला 1 टीस्पून, चाट मसाला भी ऐड किया करें ताकि इससे बहुत अच्छा सा टेस्ट आ जाता है। अब इन सारे मसालों को जो है आपने अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है 1 से 2 मिनट तक, ताकि जो मसाला है वो अच्छे से इसका कच्चापन निकल जाए। अगर कभी आपका मसाला नीचे लग रहा हो तो आप इसके अंदर थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे अब मैंने 1 अदद टमाटर लिया है, उसको मैंने बारीक चॉप कर लिया था और मैं 2 से 3 अदद हरी मिर्चें लिए हैं। कुछ लोग जो है वो टमाटर ऐड नहीं करते, बट आपने जो है लाजमी ऐड करना है, इससे बहुत ही ज़बरदस्त सा टेस्ट आता है कड़ी पकौड़े में। इसको आप मेरी तरीके से लाजमी ट्राई करिएगा। बहुत मज़ेदार जो है हमारा कड़ी पकौड़ा बनके तैयार होती है। इसमें मैंने बस थोड़ा सा पानी ऐड किया है और अब मैं इसको 10 मिनट के लिए छोड़ दूँगी ताकि टमाटर भी सॉफ्ट हो जाए और मसालों का जो कच्चापन है वो भी निकल जाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 5 से 10 मिनट हो चुके हैं। अब आपने जो है मसालों की अच्छी तरीके से भुनाई कर लेनी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से भुनाई कर ली है। अब हमने जो कड़ी का घोल तैयार करके रखा था वो इसमें आपने ऐड कर देना है और फिर आपने इसको मिक्स कर लेना है। मैंने ब्लेंडर के जग से ही 2 जग मैंने इसमें पानी ऐड किए हैं। आप भी पानी की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखिएगा क्योंकि कड़ी जो है वो कम से कम 1 से 1.5 घंटा लाजमी पकानी चाहिए, इससे टेस्ट जो है बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार हो जाता है। मैंने इसमें ब्लेंडर के ही 2 जग पानी ऐड किया है और मेरे को अच्छे तरीके से इसमें स्पून हिलाते रहूँगी। तब तक आपने जो है स्पून चलाना है जब तक इसमें अच्छे से उबाल नहीं आ जाता, ताकि जो है हमारे लम्स भी ना बने कड़ी में। आपने इसी तरह हल्के हाथ से जो है स्पून चलाते रहना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं माशाल्लाह से कड़ी में जो है वो काफ़ी अच्छा सा उबाल आ रहा है। अब आपने इसको हल्के से स्पून चलाना है और उसके बाद आपने जो है इसका ढक्कन ढक देना है। हाफ़ ढक्कन ढकना है, पूरा नहीं, इससे होता है कड़ी भी बाहर गिर जाती है। तो आपने हाफ़ ढक्कन ढक देना है और कड़ी को जो है मीडियम आंच पे रख देना है ताकि ये 1 से 1.5 घंटा अच्छी तरीके से पक जाए। जब तक हमारी कड़ी पक रही है तब तक हम पकौड़ों की तैयारी करते हैं, जिसके लिए मैंने यहाँ पे 2 अदद प्याज लिए, उसको मैं बारीक चॉप कर लिया था। आपने काफ़ी बारीक आपने जो है इसको रखना है प्याज को। और अब मैं इसके अंदर मैंने 2 से 3 अदद हरी मिर्चें थी, इनको भी मैंने बारीक चॉप कर लिया था, इसमें ऐड कर दूँगी। और काफ़ी सारा सा हरा धनिया ऐड करना है आपने, जो कि बहुत ही मज़ेदार लगता है और दिखने में भी बहुत अच्छा लगता है। और अब मैंने इसमें 1 टीस्पून नमक ऐड किया है, 1 टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च,
1 टीस्पून कुटा हुआ धनिया और बहुत ही ज़्यादा थोड़ा सा 1/4 चमचा बोल दें आप मीठा सोडा ऐड करना है। और जो बेसन भी आपने ऐड करना है, बेसन जो है आप अपने हिसाब से ऐड कर दीजिएगा। मैंने यहाँ पे 6 से 7 टेबल स्पून जो है बेसन ऐड किया है। अब इन सारे मसालों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी और थोड़ा थोड़ा पानी जो है वो ऐड करते जाएंगे और उसको हाथ की मदद से इसका बेसन का घोल तैयार कर लेंगे। बेसन आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, अगर बेसन घोल जो पतला हो जाए तो उसमें मज़ीद बेसन भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे बेसन का घोल जो है वो अच्छे तरीके से तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं कि ना ज़्यादा पतला है और ना ही ज़्यादा थिक है। अब यहाँ पे मैंने ऑयल गरम करने के लिए रख दिया था जब तक मैं पकौड़ों का बैटर बना रही थी। इसमें आप थोड़ा सा डाल के देख लीजिएगा। ये देखें माशाल्लाह से ऑयल जो है हमारा काफ़ी अच्छे से गर्म हो गया है। अब आपने जो है इसमें पकौड़े ऐड कर देना है और मीडियम आंच पे ही आप इसको पकने दीजिएगा ताकि ये पकौड़े हमारे अंदर से भी पक जाएँ। पकौड़े डालते के साथ ही आप स्पून उसी वक्त बिल्कुल नहीं चलाया करें। 1 से 2 मिनट उसको छोड़ा करें, उसके बाद आप स्पून चलाया करें। इससे ये होता है कि पकौड़ों में कलर भी अच्छा आ जाता है और वो तेल भी छोड़ देते हैं, वरना वो चिपक जाते हैं एक दूसरे से या फिर टूट जाते हैं। आपने काफ़ी अच्छा सा जो पकौड़ों को गोल्डन कलर दे देना है ताकि ये अच्छी तरह अंदर से भी कुक हो जाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ज़बरदस्त से जो हमारा पकौड़ों का कलर है वो आ गया है। अब आपने जो है इसको ऑयल से निकाल लेना है। देख सकते हैं माशाल्लाह से कितना ही ज़बरदस्त सा जो पकौड़ों का कलर है हमारा और कितने फूले फूले से पकोड़े बने। आप इसमें थोड़ा सा सोडे का इस्तेमाल करेंगे तो तभी पकोड़े जो हैं काफ़ी फूले फूले से बनते हैं। अब आपने जो है इसमें मज़ीद पकोड़े ऐड कर देने हैं और इसी तरह हमने जो है अपने सारे पकोड़े बना लेने हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सारे पकोड़े जो हमारे बन गए हैं। माशाल्लाह से देखिए कितना प्यारा सा गोल्डन कलर है और ये अंदर से भी अच्छे से कुक हो गए हैं। यहाँ पे हमारी कड़ी को भी जो है 1 से 1.5 घंटा हो चुका है। अब आप देख सकते हैं मैंने इसको मीडियम आंच पे ऐसे ही पकने के लिए छोड़ दिया था और यहाँ पे हमारी कड़ी भी जो है माशाल्लाह से तकरीबन तैयार है। और अब आपने जो है इसमें पकोड़े ऐड करने हैं, लेकिन इसका पहले चूल्हा बंद कर दीजिएगा। अगर आप इसी तरह ही इसको पकने देंगे कड़ी को और पकोड़े भी ऐड कर देंगे तो पकोड़े जो हैं वो बिल्कुल घुल जाएंगे कड़ी में ही। आपने जो है ये पकोड़े डालते हुए इस पॉइंट पर कड़ी को जो है चूल्हा बंद कर देना है और इसको जो है 10 मिनट तक ढक के छोड़ देना है ताकि हमारे जो कड़े हैं वो भी अच्छी तरीके से जो पकोड़े हैं वो कड़ी एब्जॉर्ब कर लें। यहाँ पे हम कर लेते हैं तड़के की तैयारी। मैंने जो ऑयल लिया है वो पकौड़ों का ही ऑयल है और उसके अलावा मैंने यहाँ पे प्याज ली थी और लहसुन है, 3 से 4 अदद गोल लाल मिर्च हैं और कड़ी पत्ता है और हरा धनिया। पहले हमने जो है ऑयल में प्याज को ऐड करना है और उसको अच्छे से फ्राई कर लेना है। प्याज हमारी हल्की हल्की जब तक फ्राई हो रही है उसमें जब तक मैं लाल गोल मिर्च और लहसुन ऐड कर दूँगी ताकि ये साथ साथ ये भी मिक्स हो जाए और हमारी प्याज भी जो है वो जले ना। यहाँ पे देख सकते हैं कितना प्यारा सा कलर आ गया है प्याज में भी और लाल गोल मिर्च और लहसुन में भी। अब आपने इस पॉइंट पे ज़ीरा और कड़ी पत्ता ऐड कर देना है। इसको ज़्यादा देर नहीं पकाना, बस इस तरह से आपने हल्के से मिक्स करना है और जो आपकी कड़ी तैयार है उसमें आपने डाल देना है, वरना ऐसे ये होता है कड़ी पत्ता हो या ज़ीरा हो वो जल जाता है। अब यहाँ पे देखें इसमें आपने जो है कड़ी में तड़का ऐड कर देना है। ये देखिए जी माशाल्लाह कितनी ही ज़बरदस्त लग रही है। अब ऊपर से आप इसके अंदर हरा धनिया गार्निशिंग कर दें और फिर देखें हमारी मज़ेदार सी जो कड़ी पकौड़ा है वो बन के तैयार है। तो आप लोग इस रेसिपी को लाजमी ट्राई करिएगा, अपने घर वालों को बना के दें। बॉयल्ड राइस लें, आप रोटी लें, नान लें, किसी चीज़ से भी खाएं। बहुत ही मज़ेदार सी जो कड़ी है वो बन के तैयार हुई थी। तो कैसी लगी रेसिपी मुझे कमेंट में लाजमी बताइएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें, लाइक भी कर दिया करें और शेयर भी कर दिया करें। फिर हाजिर होंगी एक न्यू और ईजी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।